तो फिर क्या निज़ाम है पक्षे का? वो तो निज़ाम रहते थे ये हवा जी कार उड़ता पता नहीं क्या थे क्या 220 रुपए दिए ये रियाज कर देना है 180 दे दिए जी गले दर्द है क्या लगता है एक ये सब मादा गलत कम ना कितना करो सवेटा है कितनी दवाई निकल गया तो एक दो है नहीं आप